एवरीवन, आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ मॉनसून एंड विंटर स्पेशल राब की रेसिपी। इस यूनिक राब की रेसिपी को डिटेल में जानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें। 2 टेबलस्पून सूट पाउडर ले लेंगे, हाफ टेबलस्पून गंठोड़ा पाउडर ले लेंगे, 1 छोटी बाउल गुड़ ले लेंगे, 3 टेबलस्पून घी ले लेंगे, हाफ छोटी बाउल नारियल का बुरादा ले लेंगे, हाफ छोटी बाउल चॉप किए हुए बादाम ले लेंगे, 1 ग्लास पानी ले लेंगे। सबसे पहले हम एक पैन ले लेंगे, घी डाल देंगे पैन में, घी को अच्छे से गरम कर ले। अब हम सूट पाउडर घी में डाल देंगे, गंठोड़ा पाउडर डाल देंगे। अब आधा मिनट धीमी आंच पर दोनों को घी में सेक ले। ये दोनों पाउडर आपको आसानी से बाजार में मिल जाएंगे। राब बनाना बहुत ही आसान है और ये 5 मिनट के अंदर बनकर रेडी हो जाता है। राब के बहुत सारे फायदे हैं। थोड़ी देर अच्छे से इसको चला लेंगे। अब हम 1 गिलास चलाते हुए पानी डाल देंगे। जब भी हमें सर्दी, जुकाम या खांसी होती है, हम घरेलू उपचार से उन्हें ठीक करना स्टार्ट कर देते हैं। राब भी एक बहुत ही इफेक्टिव सॉल्यूशन है सर्दी, खांसी, जुकाम में राहत पाने के लिए। सूंठ और गंठोड़ा एक आयुर्वेदिक पाउडर का काम करते हैं। कुछ लोग सूंठ की चाय भी पीते हैं सर्दी खांसी ठीक करने के लिए। तो जब भी आपको या घर में किसी को सर्दी खांसी हो, आप ज़रूर से ये इफेक्टिव राब को झटपट से बना ले। अब हम गुड़ डाल देंगे। अब मीडियम टू लो फ्लेम पर अच्छे से बॉईल आने देंगे। राब आपकी बॉडी में गर्माहट देता है और इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। इसे आपको रोज नहीं लेना। जब भी सर्दी, खांसी, जुकाम हो, आप इसे बनाकर पी ले। बहुत राहत देगी ये आपको। मौसम में जब भी बदलाव आता है, हमें तुरंत से सर्दी जुकाम हो जाता है। बाहर की मेडिसिन लेने से पहले आप इस रामबाण इलाज को ज़रूर से एक बार ट्राई कर लें। राब में बॉईल आ गया है, इसे और 1 आध मिनट हम इसी तरह पका लेंगे। कंटिन्यू इसे हमें चलाते ही रहना है। अब हम नारियल का बुरादा डाल देंगे, चॉप बादाम डाल देंगे। अब इसे चला ले थोड़ी देर। अगर रेसिपी पसंद आ रही हो तो लाइक ज़रूर से करें। राब बनकर रेडी है। आपके कोई भी सवाल हो इस रेसिपी से रिलेटेड, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। राब रेडी है। अब हम बाउल में सर्व कर लेंगे। इसे आप गर्मा गर्म ही पिए। एक सर्विंग बाउल ले और इसमें हम निकाल लेंगे इसे। ऊपर से नारियल का बुरादा और चॉप बादाम स्प्रिंकल करके हम इसे सर्व कर लेंगे। हमारी राब बनकर रेडी है। आई होप ये रेसिपी आपको ज़रूर से पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर से करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।